सकल सनेह शिथिल रघुवर के, गए कोस दुई दिन कर ढर के। जलु थलु देखि बसे निस बीते, किन्न गवन रघुनाथ पीरीते। उहाँ राम रजनी अवशेषा, जागे सिय सपन अस देखा। सहित समाज भरत जनु आए, नाथ वियोग ताप तन ताए। सकल मलिन मन दीन दुखारी, देखि सासु आन अनुहारी। सुनि सिय सपन बरे जल लोचन, भये सोच बस सोच विमोचन। लखन सपन यह नीक न होही, कठिन कुचा सुनाहि कोई। अस कही बंधु समेत नहाने, पूजी पुरारि साधु सन माने। सन मानि सुर मुनि बंदी बैठे, उतर दिशि देखत भय। नभ दूरि खग मृग भूरि भागे, बिकल प्रभु आश्रम गए। तुलसी उठे अवलोकि कारनु, काचित सकचित रहे सब समाचार। किरात कोलनी आए, तेहि अवसर कहे। मन प्रमोद तन पुलक भरो, सुनत सुमंगल बैन। तुलसी भरे सनेह जल, शरद सरोरुह नैन। प्रमात सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो। अयोध्या कांड सोरठा 226। इस चौपाई के प्रसंग में तुलसीदास जी कहते हैं, सब लोग श्री रामचंद्र जी के प्रेम के मारे शिथिल होने के कारण सूर्यास्त होने दिन भर में 2 ही कोस चल पाए, और जल स्थल का सुपास देख कर के रात को वहीं बिना खाए पिए ही रह गए। रात बीतने पर श्री रघुनाथ जी के प्रेमी भरत जी ने आगे गमन किया। उधर श्री रामचंद्र जी रात शेष रहते ही जागे। रात को सीता जी ने ऐसा स्वप्न देखा, जिसे वे श्री राम जी को सुनाने लगी। मानो समाज सहित भरत जी यहाँ आए हैं। प्रभु के वियोग की अग्नि में उनका शरीर संतप्त है। सभी लोग मन में उदास, दीन और दुखी हैं। सासुओं को दूसरी और सूरत से देख सीता जी का स्वप्न सुनकर श्री रामचंद्र जी के नेत्रों में जल भर आया, और सबको सोच से छुड़ा देने वाले प्रभु स्वयं लीला से सोच के वश हो गए और बोले, लक्ष्मण, यह स्वप्न अच्छा नहीं है। कोई भीषण कुसमाचार, बहुत ही बुरी खबर सुनावेगा। और ऐसा कहकर के भाई सहित स्नान किया और त्रिपुरारी महादेव जी का पूजन करके साधुओं का सम्मान किया। देवताओं का सम्मान, पूजन और मुनियों की वंदना करके श्री रामचंद्र जी बैठ गए और उत्तर दिशा की ओर देखने लगे। आकाश में धूल छा रही है। बहुत से पक्षी और पशु व्याकुल होकर के भागे हुए प्रभु के आश्रम को आ रहे हैं। तुलसीदास जी कहते हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र जी यह देख करके उठे और सोचने लगे कि क्या कारण है। वे चित्त में आश्चर्य युक्त हो गए। उसी समय कोल भीलों ने आकर के सब समाचार कहे। तुलसीदास जी कहते हैं कि सुंदर मंगल वचन सुनते ही श्री रामचंद्र जी के मन में बड़ा आनंद हुआ। शरीर में पुलकावली छा गई और शरद ऋतु के कमल के समान नेत्र प्रेम अश्रुओं से भर गए।